नमस्कार सेफ मोना को आपण मानक बहुत बहुत स्वागत। आपण मैंने समस्ते प्राय जानिथिबे कोविड-19 किंबा कोरोना भाइरस ठारू दूरे रहिबा पई काढ़ा हम पई केते जरूरी। खाली कोविड-19 नुह एमिति कि सिंपली ठंडा काश ज्वर रे मध्य काढ़ा हम पई बहुत जरूरी। तो चलंतु आज आमे काढ़ा प्रस्तुत करिबा। प्रथमे मु एठी गोटे सस्पेन को गैस ऊपर बसैछि। सस्पेन गरम होला परे मु एठी 2 कप पानी दउछि। एबे मु एठी 1 इंच दालचीनी को भांगी की खंड खंड करके पकईची एवं 2 रु 3 लवंग को पकाउची। 2 गुजराती नहीं मु आकु मु खोली की पकेबी। मुझे गोटे नौची कला गुजराती बा ब्लैक कार्डामम आपण पाखे थिले नेबे नले नहीं स्किप करदेबे। एवं ये 1 इंच अदा को मुझे कोरिकी एवं गोटे कंचा हलदी नहीं ताकू मध्य मु कोरिकी पकेबी। आपण कंचा हलदी नथिले आपण हलदी गुंड यूज कर परिबे। हलदी एवं अदा रे बहुत एंटीऑक्सीडेंट रही था एवं एटा एंटीबायोटिक भले काम करता है। तेणु ए दुटा बहुत इंपोर्टेंट। ये मु पकेली 2 रु 3 तेजपत्र एवं आधा चामच पान मधुरी, जोटा कि पान मधुरी आमर ठंडा काश बहुत उपकारी। एमती कि आपण पान मधुरी को पानी रे पकेकी मध्य ताकू पी पारिबे। एबे मु एथिरे पकोची 4 रु 5 गोलमरिच को छेचिकी। एबे मु पकेबी एथिरे तुलसी पत्र। मु एठी 7 रु 8 तुलसी पत्र नेची याकू मु एमती छिंडे की पकोची। तुलसी पत्र तो जानिथिबे बहुत उपकारी। हमको ठंडा काश पे एटा केते हमर उपकारी। तुलसी पत्र निश्चय पकेबे। एबे हमें याकू फुटिया पई दबा। मु एठी पकोची 2 चामच गुड़ पाउडर। आपण पाखे गुड़ पाउडर नथिले आपण जेमती गुड़ थिबा आपण सेमती यूज करि परिबे। तो मीठा पकेले यार टेस्ट टिके भल हबो एवं आपण चाहिले ए जगह चीनी मध्य यूज करि परिबे, किंतु गुड़टा यूज करिया पई चेष्टा करिवे कारण गुड़टा हम देह पई बहुत भल। आपण मध्य एथिरे महू मध्य यूज करि परिबे। जदि महू यूज करूचती ताले लास्ट रे पीला बेलू को महू मिसई की पियंतु। एबे देखंतु काढ़ा हमर केते बढ़िया फुटी आसलानी। मुझे गैस रो फ्लेम को लो कर देली एवं एवं याकू मु 10 मिनिट पई घोड़े दोची। एबे देखंतु 10 मिनिट परे हमर काढ़ा केमती फुटी जाइची। एबे याकू आमे टिके भलो भाबे गोळेई दबा। मने रखियो मु एठी 2 कप पानी देची। तो मु याकू 1 कप हवा पर्यंत पानी को फुटेबी। तो सेति पई आ टिके एटा फुटिबो। मु आ टिके 5 मिनिट पई आ घोड़ेई दोची। एबे 5 मिनिट हे चलानी। देखंतु हमर काढ़ा फुटी की प्रस्तुत हेई गलानी। एबे मु एथिरे गोटे फाड़ लेंबू को चिपुड़ी की पकेबी। लेंबू रे मध्य साइट्रिक एसिड थे जोटा कि हम पई बहुत दरकारी। तो एथिरे आमे लेंबू रस पकेबा। मने रखिथिबे आमे एथिरे जहा जहा भी पकेइले ए सब जिंस हम देहर इम्यूनिटी बा रोग प्रतिशोधक शक्ति को बहुत बढ़ई थाए। तेणु ए सब को पकेइकी काढ़ा बनैया पई चेष्टा करिवे। एबे मु एथिरे टिके यार टेस्ट को बैलेंस करिया पई मु एथिरे कला लूण बा ब्लैक सॉल्ट को यूज करूची। आ द्वारा टेस्ट भलो भाबे बैलेंस है कि भलो टेस्ट ही थाए। नले काढ़ार टेस्ट भी एते भलो लागेनी, तो समस्त पीवा पई पसंद करंतिनी। एटा पकेला परे टेस्ट बैलेंस है कि बहुत भलो टेस्ट हुए। तो आपण माने मध्य एमिति काढ़ा बनांतु एवं पियंतु, समस्त को पियंतु एवं आपण मानकर इम्यूनिटी बढ़ांतु। आपण मानकु जदि मो वीडियो पसंद आसी थाए ताले आपण माने मो वीडियो को लाइक एवं शेयर करंतु एवं मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु। ए हमरो काढ़ा प्रस्तुत हो गलानी। चलंतु एबे याकू हमें सर्व कर दबा। देखंतु हमरो काढ़ा एबे केते बढ़िया से प्रस्तुत हो जाईची। जेंति कि 2 कप पानी देथिले एबे 1 कप हो जाईची। एटा पूरा फुटी हेकी यार केते बढ़िया एरोमा आसुची। आदेरु तुलसी, गुजराती, दालचीनी सब जो पड़ी यार बहुत बढ़िया एरोमा आसुची एवं एरोमा मध्य बहुत टेस्टी बनी। तो आपण माने मो वीडियो देखिथिबारु आपण मानकु बहुत बहुत धन्यवाद। रहिली, नमस्कार, जय जगन्नाथ।